हेमराज परते जी हैं, इन्होंने आईफोन जो है 13 परचेस किया। 13 ना, आईफोन 13 दिखाओ। ये आईफोन 13 इन्होंने हमसे लिया था। तो लकी ड्रा में जो है इनका जो है वो एक वॉशिंग मशीन फंसा है। तो आज हम इनको लकी ड्रा में ये वॉशिंग मशीन दे रहे हैं। सबसे बाद में इन्होंने खरीदा था, 10 से 15 दिन पहले खरीदा था ना, और इनको जो है एक वॉशिंग मशीन मिल गई है। तो साथियों, इन्होंने 55,000 का आईफोन खरीद के जो है वो एक 10,000 की वॉशिंग मशीन जो है वो गिफ्ट में जीत ली है। तो 10,000 रुपए जो है इनको एक फोन पे समझ लो कि डिस्काउंट मिल गया। कैसा लग रहा है? मिल गया डिस्काउंट तो बहुत अच्छा। अच्छा लग रहा है। आप लकी हैं कि आपको जो है वो एक वॉशिंग मशीन जीतने का मौका मिला। ठीक है, तो हमारा आपसे भी निवेदन है कि रवि मोबाइल में इसी तरीके से ऑफर चल रहे हैं। आप भी रवि मोबाइल आइए, हो सकता है कि नेक्स्ट विनर आप बन जाए, आपको वॉशिंग मशीन मिल जाए, या आपको फ्रिज मिल जाएगा, या आपको एलईडी मिल जाए। तो इसी तरीके के ऑफर्स के लिए रवि मोबाइल के पेज को फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और खूब शेयर करें साथियों, और अधिक से अधिक खरीदी करके